नमस्ते साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल योगा विद हेल्थ केयर में। दोस्तों, सर्दियां शुरू हो चुकी है और हमें अपने हेल्थ पे बहुत ध्यान देने की आवश्यकता है। जैसे ही सर्दियां शुरू होती है तो हमें खांसी, जुकाम, बुखार, कफ से ग्रसित हो जाते हैं। तो ये सर्दी, जुकाम, बुखार अधिकतर होता क्यों है? इसका कारण क्या है? सबसे मेन कारण है इसका कि आपकी बॉडी में इम्यूनिटी पावर बहुत कम है। और उस इम्यूनिटी पावर को बूस्ट करने के लिए हम करेंगे आज कुछ बहुत ही खास प्राणायाम। आप वीडियो के अंत तक बने रहेंगे। चैनल में नए आए हैं, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों तक शेयर कर दीजिएगा। दोस्तों, जब हमारे शरीर में एनर्जी नहीं रहती है तो हम कई सारे रोगों से ग्रसित हो जाते हैं। तो सबसे पहले हम अपनी बॉडी में जो है एनर्जी लाएंगे, वो हम लाएंगे कुछ खास प्राणायाम। सर्दियों के लिए बहुत ही खास प्राणायाम जो हमारी पूरी बॉडी में जो है एनर्जी को बूस्ट करेगा। तो हम बढ़ते हैं प्राणायाम की तरफ कि वो कौन कौन से खास प्राणायाम है। सब कर सकते हैं। सिर्फ आपने ध्यान रखना है, जो हार्ट के पेशेंट है, जिनका बीपी बढ़ा रहता है, उनको कपालभाति का अभ्यास जो है बहुत धीमी गति में करना है। और सूर्यभेदी प्राणायाम को तो वो बिल्कुल भी ना करें। ठीक है, तो बढ़ते हैं उन खास प्राणायाम की तरफ। सबसे पहले अपने मैट पे बैठ जाएंगे इस तरीके से। किसी भी आसन में, आप शुकासन में भी बैठ सकते हैं और अर्ध पद्मासन में भी बैठ सकते हैं। किसी भी आसन में आप बैठ सकते हैं जिसमें आप काफी देर तक बैठ पाए। ठीक है, आप देखिए करना क्या है। सबसे पहले आप अपनी बैक को स्ट्रेट करें। आपकी कमर बिल्कुल ऐसे इस तरीके से झुकी ना रहे। आपने ध्यान देना है अपनी टेल बोन से लेकर अपनी नेक तक। आपकी टेल बोन, आपकी स्पाइन जो है एकदम सीधी रहेगी, उसमें थोड़ा सा भी झुकाव नहीं रहेगा। ठीक है, आप इस तरीके से कंधे पीछे की तरफ, चेस्ट बाहर की तरफ, और आपकी बैक जो है एकदम स्ट्रेट रहेगी। करना कैसे है? दोनों हाथों की इस तरीके से चिन्ह मुद्रा बना लेंगे और अपने घुटने के ऊपर रखेंगे। रिलैक्स होके लंबी गहरी सांस लिए। इस तरीके से आप डीप ब्रीदिंग करेंगे। पूरा का पूरा ध्यान आप अपनी सांसों पे लेके जाएंगे ऐसे, और धीरे धीरे श्वास छोड़ें। श्वास लें, श्वास छोड़ें, श्वास भरें, श्वास छोड़ें, श्वास भरें, श्वास छोड़ें, श्वास भरें, श्वास छोड़ें। इस तरीके से अपनी बॉडी को रिलैक्स करेंगे। अब आपने करना है कपालभाति का अभ्यास। आपको बता दिया है कि जिनका बीपी बढ़ा रहता है, जो हार्ट के पेशेंट हैं, वो कपालभाति हो गया और सूर्यभेदी प्राणायाम और भस्त्रिका प्राणायाम बहुत ही धीरे धीरे करेंगे। आपने करना कैसे है? इस तरीके से सबसे पहले आप इस तरह चिन्ह मुद्रा बना लेंगे। दोनों हाथों को घुटने के ऊपर रखा, बैक स्ट्रेट रहेगी और इस तरह से ठीक है। तो इस तरीके से करना है उन लोगों को जो बीपी और हार्ट के पेशेंट हैं। ठीक, जो नॉर्मली है वो फास्ट करेंगे इस तरह से। इस तरह से नॉर्मली है वो बहुत फास्ट कर सकते हैं। ठीक है, अब बढ़ते हैं हम भस्त्रिका प्राणायाम की तरफ। भस्त्रिका प्राणायाम करना कैसे है? आपने सिर्फ श्वास को लेना है, छोड़ना है, लेना है, छोड़ना है। ठीक है, गहरी लंबी सांस ली और धीरे से सांस छोड़ी, फिर सांस ली, श्वास छोड़ी। इस तरह से ये उनके लिए जो हार्ट और बीपी के पेशेंट है। धीरे धीरे सांस लिया,
ठीक है। ये तो करना है हार्ट और बीपी के पेशेंट वालों को, जो नॉर्मली है उनको करना है। इस तरीके से आपका ये भस्त्रिका प्राणायाम कंप्लीट होगा। और अब आप करेंगे सूर्यभेदी प्राणायाम। सूर्यभेदी प्राणायाम आपने करना कैसे, सिर्फ और सिर्फ आप सांस लेंगे दाई नासिका से और श्वास छोड़ेंगे आप बाई नासिका से। आप बाई नासिका से बिल्कुल भी श्वास को अंदर नहीं खींचेंगे, सिर्फ आपने श्वास खींचनी है तो दाई नासिका से। देखिए जो हमारी दाई नासिका है वो हमारी सूर्य नाड़ी है, जो हमारी बाई नासिका है वो चंद्र नाड़ी है। तो सूर्य नाड़ी है उससे हमारी पूरी बॉडी में जो है गर्माहट आती है, और जो चंद्र नाड़ी है वो शीतल रहती है, ठीक है। तो उससे सांस आपने छोड़ना है, सूर्य नाड़ी से आपने श्वास को लेना है। तो इसे सूर्यभेदी प्राणायाम हम कहते हैं। इसे आप करेंगे इस तरीके से, आपने विष्णु मुद्रा बनाई यूं, ये आपकी विष्णु मुद्रा बनी। अपने हाथ रखने की स्थिति आपकी बिल्कुल इस तरह भी नहीं होनी चाहिए। तरीके से अगर आप करोगे तो इससे आपके हाथ थक जाएंगे और आप सिर्फ 1 और 2 मिनट ही कर पाएंगे। आपको अगर 5 मिनट तक ये प्राणायाम करना है तो आप करेंगे इस तरीके से, अपने हाथ को यूं रख सकते हैं, ठीक। इस तरीके से आपने अपने हाथ को रखा और बाई नासिका से सबसे पहले आप बाई नासिका को अपनी अनामिका फिंगर से इस तरीके से बंद करेंगे, और दाई नासिका से आप श्वास अंदर की तरफ खींचेंगे ऐसे। फिर दाई नासिका को बंद किया और बाई से श्वास छोड़ दिया, थोड़ा श्वास बाहर छोड़ दिया बाई नासिका से। बाई नासिका बंद की और दाई नासिका से श्वास को अंदर की तरफ खींचा, फिर बाई नासिका से श्वास को बाहर छोड़ दीजिएगा। इसी तरीके से आप दाएं से श्वास लें और बाई नासिका से श्वास छोड़ दें। राइट नोस्ट्रिल से लें और लेफ्ट से श्वास छोड़ दें। राइट से लें, लेफ्ट से श्वास छोड़ा, राइट से लिया, लेफ्ट से श्वास छोड़ा। ये तो नॉर्मली हर कोई कर सकता है, ठीक है। लेकिन हम दूसरे तरीके से सूर्यभेदी प्राणायाम को करेंगे। यहाँ पे आपने करना क्या है, दाई नासिका से जब आप श्वास अंदर की तरफ खींचोगे यूं, तो आप थोड़ी देर दोनों नासिका को बंद करते हुए अंदर की तरफ श्वास को होल्ड करेंगे ऐसे, और बाएं नासिका से श्वास को बाहर छोड़ दीजिएगा। फिर बाएं नासिका को बंद किया, दाएं से श्वास लिया, होल्ड, और बाएं से श्वास छोड़ दिया। राइट नोस्ट्रिल से लिया, पूरी श्वास को होल्ड किया और लेफ्ट नोस्ट्रिल से श्वास को बाहर छोड़ा। राइट से लिया, होल्ड किया और लेफ्ट से श्वास छोड़ा। फिर राइट से लिया, होल्ड किया और बाएं से श्वास छोड़ा। इस तरीके से आप दूसरी क्रिया से भी इस सूर्यभेदी प्राणायाम को कर सकते हैं। देखिए जितने भी अभी हमने 3 प्राणायाम किए हैं, और तीनों प्राणायाम जो है हमारी पूरी बॉडी में जो है गर्माहट लाएगी, और गर्माहट लाएगी तो आपको ठंडा भी नहीं लगेगा, और आपको सर्दी जुकाम खांसी बहुत ज्यादा कफ बनता है, सारे विकार आपसे दूर रहेंगे। तो आप रेगुलर इन प्राणायाम को 10 से 15 मिनट तक कर लीजिएगा। अपनी पूरी बॉडी में गर्माहट भरेंगे और अपनी खांसी जुकाम सर्दी से रोग मुक्त होंगे। नमस्ते, मिलते हैं दूसरी वीडियो में।